खड़ा है सर। शांतिपूर्ण करना है। जितने लोगों को हमारी आवाज पहुंच रही है, मैं तमाम लोगों से अपील करना चाहता हूं कि आज के जो धरना दिया गया है हमारा कोई भी कोई उधम नहीं मचाएगा, सरकारी संपत्ति को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, किसी तरह का किसी पब्लिक को कोई तकलीफ नहीं होगा। आप लोग इस चीज का बिल्कुल ख्याल रखें। जितने भी लोग हमको सुन पा रहे हैं, घर मेरा स्टेशन के बगल लास्ट में से इधर से लेके ब्रिज के नीचे कर लीजिए। सब लोग बैठे, तमाम भाइयों का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। सब लोग शांति के साथ बैठ जाए। कोई भी सरकारी संपत्ति को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, कोई भी सरकारी संपत्ति को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। मैं आप लोगों से बार बार अपील करना चाहता हूँ, सरकारी संपत्ति को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। शांतिपूर्वक धरना है हमारा, ये बिल्कुल रहना चाहिए। आप लोग शांतिपूर्वक धरना में हमारे साथ हैं। जितने भी लोगों तक हमारी आवाज पहुंच रही है, कोई भी किसी तरह का आक्रमण नहीं करेंगे, किसी के साथ कोई नुकसान नहीं उठाएगा, सरकारी संपत्ति को हाथ नहीं लगाएगा। सरकारी संपत्ति का हम हमेशा हिफाजत करेंगे। जितने भी लोगों तक यहाँ पे पहुंचे हैं, तमाम लोगों से मेरा अनुरोध है कि आप लोग सरकारी संपत्ति को हाथ नहीं लगाएंगे। सरकारी संपत्ति मतलब हमारी संपत्ति, हम अपनी चीजों का खुद ख्याल रख सकते हैं। इसलिए अगर हमारी आवाज आप लोग तक पहुंच रही है तो आप लोग शांतिपूर्वक धरना को कामयाब बनाने में हमारा हाथ से हाथ मिलाए, कदम से कदम मिलाए। भाइयों, जैसा कि आप लोग को पता है तो ये रंगा बिल्ला की सरकार हमारे दुनिया के हुकूमत को तबाह करने में, बर्बाद करने के लिए बिल्कुल तत्पर है। मैं उन चीजों का बिल्कुल खंडन करता हूँ कि इस कानून, ये अंधा कानून, ये काला कानून जो हम पर थपा गया वो नहीं चलेगा। किसी भी सूरत में हम अपने ऊपर में अत्याचार बर्दाश्त नहीं करेंगे। भाई रुझाइए, भाई रुझाइए, जगह नहीं है, जगह नहीं है, जगह नहीं है। आप लोग शांति बनाए रखें। मैं बार बार अपील कर रहा हूँ, आप लोग शांति बना के रखें। आप लोगों में से कोई भी सरकारी संपत्ति को हाथ नहीं लगाएगा। मैं तमाम लोगों से बार बार अपील कर रहा हूँ कि आप लोग कोई सरकारी संपत्ति को हाथ नहीं लगाएंगे। शांति बनाए रखें। ये धरना हमने अपने हक के लिए, अपनी आजादी के लिए, अपनी अस्मिता के लिए, अपनी आने वाली पीढ़ी के लिए, अपने नौजवान भाइयों के लिए, अपनी माता और बहनों के लिए, अपने बहन बेटियों की हिफाजत के लिए रखा है। इसलिए हमारे